आज मैं दिव्य पेय यानी हर्बल टी के बारे में बताऊंगी और इसे बना के भी दिखाऊंगी। आजकल अधिकतर लोग ग्रीन टी पीना पसंद करते हैं और सुबह की पहली चाय कम से कम ब्लैक टी या ग्रीन टी से ही शुरुआत करते हैं, बाद में चाहे वो दूध वाली चाय पिए। मैं खुद भी ऐसे ही करती हूँ। सुबह की जो पहले चाय है वो मैं ग्रीन टी ही पीती थी, पर अब मैं हर्बल टी पी रही हूँ, जिस टी को मैं बनाना सिखा रही हूँ आपको। वीडियो को शुरू करने से पहले बता दूँ कि ये कोई प्रमोशनल वीडियो नहीं है। मैं इसको इस्तेमाल करती हूँ और मुझे इसका फ़ायदा हुआ है, तो इसलिए मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। ये दिव्य पेय यानी हर्बल टी 100 ग्राम के पैकेट में आता है और पतंजलि कंपनी का है ये, और इसका प्राइस है 70 रुपये। आप कोई भी पतंजलि के स्टोर से इसे खरीद सकते हो या फिर ऑनलाइन भी मंगा सकते हो। 30 तरह के जड़ी बूटियों से ये बना हुआ है। आजकल के कोरोना काल में ये बहुत ही ज़रूरी है, हमारी इम्यूनिटी बढ़ाती है, ये खांसी जुकाम कफ से राहत दिलाती है। आजकल की खांसी ख़त्म ही नहीं होती, 2-3 महीना खांसी चलती है, पर इस टी को पीने से बहुत ही लाभ होगा। ये देखने में इस तरह से है। अब आइए इसको बना लेते हैं। मैं अपने लिए 1 कप बना रही हूँ, तो मैं 2 कप पानी एक चाय के भगोने में डाल लेती हूँ। इस भगोने को गैस के ऊपर रख के पहले पानी को गरम कर लेंगे। छोटा 1 चम्मच, मतलब चाय का चम्मच जो होता है उसका 1 चम्मच मैंने ये चाय पत्ती हर्बल टी डाला है। इसे मैं चाय पत्ती कह रही हूँ, पर इसमें चाय कहीं भी नहीं होता है। और इसको हम मीडियम फ्लेम में आधा कर लेंगे, तब तक पकाएंगे जब तक ये आधा हो जाए। 2 कप मैंने पानी डाला है, जब तक 1 कप ना हो जाए मैं तब तक इसको मीडियम फ्लेम में पका लूँगी। इस चाय को पीने के बाद चाय और कॉफ़ी का इच्छा भी ख़त्म हो जाएगी, चाय और कॉफ़ी भी आपकी छूट जाएगी। अब ये उबलते उबलते आधा हो गया। अब मैं इसे कप में छान लेती हूँ। चाहे तो आप इसको ऐसे भी पी सकते हैं, और आपको अगर थोड़ा कड़वा लगे ये, तो मैं छोटी 1 चम्मच चाय चम्मच का जो चम्मच होता है उससे भी आधी है ये चम्मच, उसका 1 चम्मच मैं शहद डालती हूँ। और फिर इसको जो हम रेगुलर चाय बनाते हैं दूध वाली चाय, तो 1 चम्मच अगर चाय पत्ती है तो आधा चम्मच आप इस सामग्री को डाल सकते हैं। उसके बाद नॉर्मल चाय हम जिस तरह से बनाते हैं, इसको 2 मिनट के लिए उबाल लेंगे, फिर इसको छान लेते हैं। इसमें आपको अलग से अदरक डालने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इसमें काली मिर्च, छोटी इलायची, बड़ी इलायची और भी बहुत कुछ है। तो एक आप ग्रीन टी की तरह पी सकते हैं, ग्रीन टी या ब्लैक टी की तरह, या फिर आप दूध वाली चाय की तरह भी इसे सेवन कर सकते हैं, जिस तरह से आपकी मर्जी है। हम लोग तो सुबह वाली चाय ऐसे ही पीते हैं, जो ब्लैक टी की तरह मैंने बनाई है, और बाद में जो चाय पीते हैं उसमें मैं थोड़ी सी डाल लेती हूँ दूध वाली चाय के लिए। मेरी आज की रेसिपी आपको कैसे लगी कमेंट्स करके बताना। वीडियो अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ इसको लाइक करना, शेयर करना। मेरे चैनल में अगर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। पास में जो बेल आइकन है उसको ऑल करके रखना, ताकि जब भी मैं रेसिपी दूँ साथ के साथ आप तक पहुँच जाए। थैंक यू।